नमस्कार। आज नवा खबर सहित आउ एक नवा वीडियो रे आपण समस्त को स्वागत। तुहाकु तुहा 4 दिन प्रबल बर्षिब। 5 जिला को रेड वार्निंग। उत्तर पश्चिम पार्श्ववर्ती केंद्रीय बंगोपसागर अंचल रे सक्रिय लघुचाप क्षेत्र रविवार सकाळ 5:30 घनीभूत हो पश्चिम केंद्रीय पार्श्ववर्ती उत्तर पश्चिम बंगोपसागर अंचल रे एक अपपातर परिणत होईछि। उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे घंटा प्रति 17 किलोमीटर बेगर आगक बढ़ुछि। यह आंध्र प्रदेश कलिंगपट्टनम पूर्व 270 किलोमीटर समुद्र भितर केंद्रीभूत होउछि। ओडिशार गोपालपुर पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे 210 किलोमीटर, पारादीप दक्षिण दक्षिण पूर्व 230 किलोमीटर, पश्चिम बंग दीघार दक्षिण 370 किलोमीटर उपकूल समुद्र भितर केंद्रीभूत होउछि। आसंता 24 घंटे उत्तर दिगरे गति करी उत्तर ओडिशा एवं पश्चिम बंग उपकूल समुद्र एक गभीर अपवातर परिणत होगा संभावना रही। परवर्ती समय पश्चिम उत्तर पश्चिम आगक मुहाई ओडिशा एवं पश्चिम बंग उपकूल पुरी दीघा मध्य स्थलभाग अतिक्रम करें। परवर्ती 2 दिन पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सह ओडिशा गांगेय पश्चिम बंग, झारखंड एवं उत्तर छत्तीसगढ़ दे अतिक्रम करिबार संभावना रही। यही अपवाद प्रभाव रे राज्यर विभिन्न स्थान रे तुहाकु तुहार वर्षा लगी रही। गत 24 घंटे कोरापुट जयपुर रे 120.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइथिबा बेले भद्रक तिहिडी रे 95 मिलीमीटर एवं मुंडुड़ी रे 72.8 मिलीमीटर वर्षा होइछि। रविवार गोपालपुर रे 37.6 मिलीमीटर वर्षा होइथिबा बेले कोरापुट 32.2, जाजपुर 34.2, नुआपड़ा 25.4 एवं भुवनेश्वर रे 7.2 मिलीमीटर वर्षा होइछि। कोरापुट जिला कुंदुरा ब्लॉक लघुचाप जनित वर्षा रे 3 पंचायत जड़बंदी घरे रही। कोलाब एवं बीरी नदी बढ़िबा जो कुंदुरा ब्लॉक सीमांत घुमर, मसीगाँ एवं दिगापुर जड़बंदी होइछि। दिगापुर निकट रे रहिथिबा बीरी नदी रे ब्रिज उपर पानी रहिथिबा एवं घसरडा निकटस्थ कोलाब नदी रे पानी ब्रिज उपर रहिथिबारु यातायात बाधा प्राप्त होइछि। जिलापुट और माछकुंड जलभंडार 5टी फाटक खोला जाई जल निष्कासन करा जाउछि। अपवाद आसंता काली गभीर अपवाद रूप नेब आशंका थिबारु एहार प्रभाव रे 2 दिन अति प्रबल वर्षा संभावना रही। आसंता 24 घंटे जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, कटक एवं ढेंकानाल जिले को रेड वार्निंग जारी करा जायछि। एही 5टी जिलार केतेक अंचल 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर अधिक वर्षा होई पारे। उपरोक्त जिला गुड़िकर भीषण वर्षा संभावना थिबारु जिला गुड़ी को रेड वार्निंग जारी करा जायछि। गंजाम, कोरापुट, कंधमाल, बलांगीर, बरगढ़, बौद्ध, सुवर्णपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, संबलपुर, अनुगुड़ एवं नयागढ़ रे प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही। उपरोक्त जिला गुड़िक मध्यरु किछि अंचल 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा थिबार एहि सब जिला गुड़िक ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। गजपति, रायगड़ा, मालकानगिरी, नवरंगपुर, कड़ाहांडी, नुआपड़ा, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, देवगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर एवं भद्रक रे प्रबल वर्षा हेबो। एहि सब जिला गुड़िक मध्यरु किछि स्थान 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे। उपरोक्त जिला गुड़िक भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु येलो वार्निंग जारी करा जायछि। उत्तर पूर्व और केंद्रीय बंगोपसागर एवं ओडिशा उपकूल रे घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। एही समय रे समुद्र अशांत रहबा जोगु मत्स्यजीवी को 11 तारिख पर्यंत समुद्र भितर को न जावाकू परामर्श दिया जायछि। धन्यवाद।